राम राम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके। अगर आप बोर हो गए हो अपने मेहमानों को आलू का और बूंदी का रायता खिला खिला के, तो आज हम बनाएंगे फ्रूट रायता। उसके लिए मैंने ग्रेप्स, पोमीग्रेनेट, पपाया, बनाना और मैंगो को छोटे छोटे पीसीज में कट कर लिया है, जिनको काटने में मुझे बहुत ही मेहनत लगी। अच्छा। अब हम एक बर्तन में कर्ड लेंगे, उसको फेंट के अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। स्मूथ करने के बाद अपनी मेहनत से कटे हुए फ्रूट्स को उसमें डाल देंगे और डालने के बाद मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें शुगर पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा काला नमक डाल के मिक्स कर लेंगे। रायता रेडी है। अब इसको सजा देंगे अनार के साथ। रायता देख के आप भी खुश, मेहमान भी खुश और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे तो मैं भी खुश। बाय, टेक केयर।